हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रीडम फ्रॉम हॉस्पिटल डॉक्टर दरवेश की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरवेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। Hello everybody, I'm Aarti Sharma and I'm here with Dr. Darvesh. So after the grand success of our 11th Global Advanced Acupressure Training Program, we are here going to celebrate our 12th Advanced Acupressure Training Program on coming 15th to the 17th May 2020. Yes, we have only 50 spots available for this training program and you can register yourself with us through our WhatsApp number. It's 88266-76303. You just need to mention your name, your address and mention the training. Registration is already started, so just book your spot as soon as possible. Thank you so much. नमस्कार। शहद का मीठा स्वाद तो आप सभी ने चखा ही होगा, लेकिन क्या आप इसके चमत्कारी फायदों के बारे में जानते हैं? शहद को मधु भी कहा जाता है, जो लाजवाब स्वाद के साथ साथ औषधीय गुणों से परिपूर्ण है। एक गुणकारी आयुर्वेदिक औषधि के रूप में इस स्वादिष्ट खाद्य पदार्थ का इस्तेमाल सदियों से किया जा रहा है। इसके जीवाणुरोधी तत्व मानवीय शरीर को शुद्ध करने का काम करते हैं। इसीलिए आज हम आपको शहद के फायदों और नुकसान के बारे में बताने जा रहे हैं, ताकि आप इसके विभिन्न गुणों से परिचित हो सकें। शहद के रोग निवारण गुणों पर नियंत्रित शोध कार्य चल रहे हैं। यह एक गुणकारी पदार्थ है जो इंसान के लिए प्राकृतिक उपहार से कम नहीं है। शहद में कई पोषक तत्व पाए जाते हैं, इनमें ग्लूकोज, विटामिन, अमीनो एसिड, खनिज व शर्करा आदि शामिल हैं। ये तत्व मिलकर शहद को एक औषधीय रूप प्रदान करते हैं। शरीर का बढ़ता वजन एक गंभीर शारीरिक समस्या बनकर सामने आया है, जिसके लोग कुछ भी उपाय करने के लिए तैयार हो जाते हैं। बढ़ता वजन आपके शरीर को जल्दी थका देता है और शरीर की संरचना भी बिगाड़ देता है। अनियंत्रित खानपान इसका सबसे बड़ा कारण है। यहाँ हम बता रहे हैं वजन घटाने के लिए हनी का इस्तेमाल किस प्रकार करें। क्या मधुमेह के मरीजों के लिए शहद फायदेमंद है? यह सवाल आपको थोड़े समय के लिए भ्रमित कर सकता है, लेकिन हम आपको बता दें कि डायबिटीज के मरीज इसका सेवन कर सकते हैं। मधुमेह को नियंत्रित करने के लिए आप कई प्रकार से शहद का सेवन कर सकते हैं। कटने, जलने या घाव के लिए शहद का इस्तेमाल सदियों से किया जा रहा है। आगे जानिए घाव व चोट के लिए शहद के इस्तेमाल करने का तरीका। यह प्राकृतिक खाद्य पदार्थ घाव और चोट को भरने के लिए एक प्रभावशाली औषधि के रूप में कार्य करता है। शहद का इस्तेमाल शरीर के किसी भी भाग के जल जाने पर किया जाता है। इसके एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल और हीलिंग तत्व संक्रमण को रोकने का काम करते हैं। उच्च रक्तचाप एक गंभीर समस्या है, जिसमें धमनियां प्रभावित होती हैं और रक्त दबाव बढ़ जाता है। इस अवस्था में शहद का किस तरीके से सेवन करें? अजवाइन के पत्ते उच्च रक्तचाप के लिए प्रभावी हैं, क्योंकि यह जिगर अर्थात लीवर को ठीक करने का काम करते हैं। अजवाइन के पत्तों का रस शहद में मिलाकर लेने से उच्च रक्तचाप पर नियंत्रित पाया जा सकता है। प्राकृतिक शहद विभिन्न रोगों से मुक्ति दिलाने के साथ साथ शरीर में ऊर्जा को भी बढ़ाता है। शहद विटामिन और मिनरल से भरपूर होता है, जो शरीर को आवश्यक पोषण प्रदान करते हैं। हनी का इस्तेमाल आंतरिक और बाहरी दोनों रूपों में किया जा सकता है। औषधीय गुणों से परिपूर्ण शहद महिलाओं को होने वाली हड्डियों की समस्याओं में खासकर कारगर है। ट्यूलैंग शहद को रजोनिवृत्ति के बाद महिलाओं को होने वाली ऑस्टियोपोरोसिस तकलीफ का उपचार करने में कारगर माना गया है। शहद में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी तत्व हड्डियों के लिए काफी लाभदायक होते हैं। ऑस्टियोपोरोसिस ऐसी स्थिति होती है जिसमें हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। शहद का इस्तेमाल शारीरिक सौंदर्यता बढ़ाने के लिए भी किया जाता है। इस तथ्य से बहुत कम लोग अनजान होंगे कि हनी नाखूनों को मजबूत और खूबसूरत बनाता है। शहद एक कारगर मॉइस्चराइजर की तरह काम करता है। इसमें हीलिंग व न्यूट्रिएंट के साथ साथ एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं, जो जीवाणुओं से लड़ने में मदद करते हैं। शहद में पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट और एंजाइम बालों, चेहरों और नाखूनों की खूबसूरती को बढ़ाने में काम करता है। खांसी व बुखार जैसी शारीरिक तकलीफों के लिए शहद का उपयोग व्यापक तौर पर किया जाता है। खांसी, बुखार, संक्रमण के अलावा शहद अस्थमा के लिए भी काफी कारगर माना गया है। खांसी, बुखार, संक्रमण के अलावा शहद अस्थमा के लिए भी काफी कारगर माना गया है। हनी के एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इम्यूनो मॉड्यूलेटरी और एंटीबैक्टीरियल गुण शरीर में अस्थमा के प्रभाव को काफी कम कर देते हैं। शहद का इस्तेमाल आम शारीरिक समस्याओं से लेकर गंभीर बीमारियों के लिए भी किया जाता है।
माना गया है कि हनी में मौजूद घटक कैंसर का इलाज करने में कारगर हैं। शहद में पाए जाने वाले फेनोलिक यौगिकों में एंटी कैंसर गुण पाए जाते हैं जो कैंसर को कई प्रकारों को रोकने में मदद करते हैं। शहद में एंटी इन्फ्लेमेटरी तत्व भी मौजूद होते हैं जो इसे कैंसर रोकने का सबसे खास खाद्य पदार्थ बनाते हैं। शहद प्रतिरक्षा प्रणाली को भी संशोधित करता है जिससे कैंसर के उपचार में मदद मिलती है। कील, मुहासों के साथ साथ रूखी त्वचा भी चेहरे की खूबसूरती को काफी हद तक प्रभावित करती है। शहद का इस्तेमाल आप रूखी और बेजान त्वचा को मुलायम और चमकदार बनाने के लिए कर सकते हैं। शहद और दही में एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो रूखी त्वचा के लिए काफी लाभदायक हैं। ये दोनों मिलकर रूखी और बेजान त्वचा को मुलायम और चमकदार बनाने का काम करते हैं। दमकता हुआ चेहरा पाने के लिए आप इसे घरेलू उपाय को अपना सकते हैं। किसी भी चीज के सकारात्मक पक्ष के साथ नकारात्मक पक्ष भी जरूर होते हैं। विभिन्न फायदों के साथ साथ शहद के कई नुकसान भी हैं। आगे जानकारी के माध्यम से जानिए शहद के नुकसान के बारे में। शहद के सीधे सेवन से आपको एलर्जी की समस्या भी हो सकती है, जिन्हें पोलेन अर्थात एक पाउडर जैसा पदार्थ जो आमतौर पर पीला होता है से एलर्जी है, वो शहद का सेवन ना करें। साथ ही भोजन में शहद की अधिकता शहद से संबंधित एलर्जी को बढ़ा सकती है। शहद के नुकसानों में तीव्र गहिता का नाम भी आता है जो एक प्रकार का घातक एलर्जिक रिएक्शन है। शहद के नुकसानों में पेट दर्द भी शामिल है। शहद का अत्यधिक सेवन से पेट दर्द की समस्या खड़ी हो सकती है। चूंकि इसमें फ्रक्टोज की मात्रा पाई जाती है, इसीलिए शहद छोटी आंतों की पोषक तत्व अवशोषण क्षमता को बाधित कर सकता है। शहद के नुकसानों के अंतर्गत फूड पॉइजनिंग भी आ सकता है। शहद के अत्यधिक व सीधे सेवन से बॉटुलिज्म, प्लेवाइजिंग हो सकती है। यह समस्या ज्यादातर बच्चों में पाई जाती है। शहद में सुक्रोज के साथ साथ ग्लूकोज की भी मात्रा होती है, इसीलिए इसका अत्यधिक सेवन आपके ब्लड शुगर को बढ़ा सकता है। इसलिए अगर आप मधुमेह के मरीज हैं तो शहद का सेवन डॉक्टर की सलाह पर करें। श्रोताओं को हमारी दी जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद। तो दोस्तों, ये 9 घंटे की एक्यूप्रेशर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग डीवीडीज है और इसके साथ साथ जो नैन्सी पकड़ी है ये है आपका इंग्लिश बुक मेरी माई हेल्थ इन माई हैंड, जो किताब 600 पेज का है और इसमें 2500 से ज्यादा टिप्स हैं। इसके साथ साथ कंप्लीट एक्यूप्रेशर चिकित्सा इसमें है, पाम एंड फुट रिफ्लेक्सोलॉजी, रंगीन फोटो के साथ। और इसे अगर आप पढ़ोगे तो आप समझ पाओगे कि जिंदगी को आप बिना दवाई के कैसे जी सकते हो और छोटी छोटी समस्या से लेकर बड़ी समस्या तक सबका उपचार इसके अंदर है। और ये जो ट्रेनिंग डीवीडीज है इससे आप एक्यूप्रेशर को प्रैक्टिकल सीख पाओगे, क्योंकि हर इंसान मेरे पास आ नहीं सकता दोस्तों। इसलिए हमने 9 घंटे का लगातार जो डीवीडीज है इसके अंदर रखे हैं। इधर मेरी हिंदी किताब है, हिंदी किताब को भी जो माई हेल्थ इन माई हैंड उसका भी नाम है। आप जो लोग इंग्लिश नहीं पढ़ पाते हो दोस्तों, उसके लिए भी हमने 600 पेज की हिंदी किताब बनाया है। आप इसका लाभ जरूर उठाएं। इसमें भी 2500 से ज्यादा टिप्स और एक्यूप्रेशर का पूरा ट्रेनिंग है दोस्तों। यानी अगर 9 घंटे की ट्रेनिंग प्रोग्राम एक्यूप्रेशर पे और उसके साथ साथ एक किताब चाहे हिंदी हो या इंग्लिश हो, आप ऑनलाइन अमेजन मंगाइए या फिर जरूरत होता है हमसे आके डायरेक्टली भी यहाँ संपर्क कर सकते हैं। मगर कोशिश करो कि ऑनलाइन ही आप वहां से परचेज करो जिससे आपके घर आपकी किताब पहुंच जाए। जय हिंद, जय भारत।